हेलो दोस्तों, ये हमारी फ्रेंड आ चुकी है खाना खाने के लिए। इसे मोगर और ऐसी नमकीन बहुत पसंद है और ये हमेशा आ जाती है अपने पास खाने के लिए। अरे आज अपने फ्रेंड को नहीं लाई? कहाँ है तेरे साथी को? कहाँ छोड़ के आ गई? उसे तो लेके आ। चल चल जल्दी लेके आ। गाइस ये अब जाके उसे भी बुला के लाएगी। तो दोस्तों, हमारे फ्रेंड के पार्टनर से मिलने के लिए इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट को देखना ना भूले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले।